व रहमतुल्लाहि व बरकातहू मैं हूं सैयद अब्दुल्लाह शिराज नाज़रीन आज मैं यहां पर इस होटल में आया हूं बिस्मिल्लाह शिराजी रेस्टोरेंट एंड होटल होटल एंड रेस्टोरेंट इसका मैं आपको थोड़ा सा विज़िट करवाऊंगा दिखाऊंगा ये बिल्कुल चनारकोट टूल प्लाजा ही आप बैक साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये चनारकोट टूल प्लाजा है मानसेरा से सी पैक की तरफ जब आप आते हैं तो यहाँ पर चनारकोट टूल प्लाजा आता है और यहाँ से आप बाहर निकलें तो ये छोटी सड़क ये गाड़ी ऊपर आ रही है इस होटल की तरफ आ रही है तो यहाँ पर आप आ सकते हैं खाने पीने की तमाम सहूलियात यहाँ पर आपको मैसर होगी और यहाँ पर रिहायशी कमरे भी हैं काफ़ी ये बड़ा होटल है तकरीबन ये तीन चार मंजिलें हैं ऊपर मैं आपको दिखाऊँगा ये नीचे होटल है और ऊपर फिर कमरे हैं रिहायशी जिनमें आप रिहायशी इख्तियार कर सकते हैं और इस तरफ जो है ये चनारकोट इंटरचेंज है वो पीछे यहाँ पर तो इस चलाकोट इधर जैसे ये सामने ऊपर की तरफ भी एक सड़क जा रही है आप जा सकते हैं विज़िट कर सकते हैं ऊपर पहाड़ियों पर बड़ी खूबसूरत जगह हैं और यहाँ पर भी आप इस होटल को रिहाइशी इख्तियार कर सकते हैं कमरे आपको यहाँ पर मिलेंगे अभी इसके तमीरती काम जारी है फ़िलहाल कमरे कम हैं लेकिन ये है कि दस्याब होते हैं कमरे और बहुत जल्द जो है काफ़ी सारे कमरों की तादाद यहाँ पर बढ़ जाएगी सर नाज्रीन इस वक्त मैं जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं भी बात कराता हूँ तो ये ऑनर हैं बिस्मिल्ला शराजी होटल एंड रेस्टोरेंट के सैद तारक शराजी साहब इनसे बात करते हैं इनसे पूछते हैं कि आपके होटल में क्या क्या सहूलियात हैं खाने पीने के हवाले से असम को चिकन कढ़ाई सादा चिकन मोटा गोश्तर गोश्त सब्जी जो चीज़ लगे जरूरियात के मुताबिक पूरी के कमरे साथ साथ आ, कमरे कितने के आपके पास फिलहाल नौ कमरे फिलहाल नौ कमरे हैं और बाकी काम लगा हुआ हाँ, इन कितने गुजाइश है कितने कमरे बन जाएंगे बैतालीस अच्छा बैतालीस कमरे बन जायेंगे इन जल्द इन नजर यहाँ पर कमरे बन जायेंगे फिलहाल नौ दस कमरे हैं नौ कमरे नौ कमरे तैयार है जिनमें किचन बाथरूम सब उसके साथ है अच्छा हर कमरे के साथ और कितने बेड का है चार बेड का यानी एक कमरे में चार बेड लगे हैं चार बेड एक कमरे में चार बेड लगे हुए हैं और कारपेट वगैरह है साफ सुथरे कमरे हैं बेहतरीन तरीन यहाँ पर सहूलियात हैं पानी की सहूलत भी है हर चीज मुकम्मल है खाने पीने की तमाम चीजें जो आप कहेंगे आपको मिलेगा सब कुछ यहाँ कुदरती तौर पर भी जो अल्लाह पाक ने एक चश्मा इनको जारी कर दिया है और फ्रीजर के पानी की जरूरत भी नहीं है हाँ बिल्कुल ये यहाँ पर जो है माहौल इस तरह का है कि ठंडा इलाका है और यहाँ पर पानी जो है वो फ्रिज के बगैर यानी ताज़ा पानी इतना ठंडा होता है कि वो फ्रीज़र की जरूरत ही नहीं पड़ती इनको पड़े दिखा सकते हैं भाई ये देखें यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मुसलसल पानी चल रहा है ये चश्मे का पानी आ रहा है यहाँ पर हौज़ में छोटा सा हौज़ बनाया हुआ तो, है ऊपर बड़ा हौज जो है वो ऊपर है वो भी दिखाएंगे आपको और इन फ़िलहाल जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ से चनारपोर टूर प्लाजा से आप निकलेंगे तो ये जो सड़क छोटी ऊपर आ रही है इस पर आप ऊपर आएंगे और इससे घूम कर होटल के बैक साइड पर आ, जो है पार्किंग बनी हुई है और अभी फिलहाल ये जो सामने आपको बैक साइड पर नजर नज़र आ रही है जगह ये भी सारी कुछ ही अरसे बाद इसकी खुदाई करके सारी पार्किंग बन जाएगी और बहुत बड़ी ये जगह बन जाएगी कमरों लागी के फिलहाल आजकल किराए क्या हैं दो हज़ार दो हज़ार रुपये एक रात के लिए हाँ कमरे भी देखें बहुत सस्ते यानी इस रेट पर आपको कहीं पर भी कमरे नहीं मिलेंगे कागान दरान में तो आप जाते होंगे ज़्यादा बहुत पुरानी वो जगह है लोग आते जाते हैं तो वहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा दस हज़ार पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रेट होते हैं कमरों के और दो हज़ार जो है कुछ भी नहीं है आजकल के लिहाज से तो आप यहाँ पर आएँ विज़िट करें यहाँ पर रहें जैसे कि मैंने अपनी वीडियोज़ में आपको दिखाया था कि सामने जो ऊपर इलाका है खपल है इधर छतर टाप है बहुत सारी जगह हैं यहाँ से भी ये आगे चनारकोट जो है ये इंटरचेंज है यहाँ से सड़क जाती है इससे भी आप जा सकते हैं और छत्तर की तरफ से बिल्कुल पक्की सड़क है वहाँ से भी आप आ सकते हैं और यहाँ पर विजिट कर सकते हैं ये ऐसी जगह पर बना हुआ है कि चारों तरफ से जो है इसको सड़कें लगी हुई हैं शायर रेशम से भी आपको रात को दो बजे आए तीन बजे आए चार बजे आए तो आपको इन शुरू आपको घर जैसा आपके घर जैसा, जैसा आपको माहौल मिलेगा हर किस्म की जो है ना वो सहूलियात जो है जैसे आपको घर में मैसर होती हैं ऐसे इन शहर देख सकते हैं होटल के साथ ही ये साफ पानी का चश्मा बना हुआ है बहुत जबरदस्त ताज़ा पानी फ्रेश पानी बिल्कुल साफ सुथरा ये ये जो जगह है ना जो जहां पर ये होटल बना है क्योंकि मेरा हमारा अपना इलाका है इसको जबा कहते हैं पुराने जो इसका नाम था जब्बा था इसी वजह से कि यहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा होता था ये कुदरती पानी है जो ज़मीन से निकलता है और ये यह यहाँ पर हम जब छोटे होते थे तो यहाँ पर ये यह आपको मैं दिखाता हूँ ये यह सारा यहाँ पर ये यह तारा मीरा का साग है जितना भी आपको नज़र आ रहा है ये तारा मीरा का साग है यहाँ पर पूरे इलाके के लोग आते थे ये तारा मीरा का साग यहाँ से इकट्ठा करके घरों में पकाते थे पानी इस जगह पर बहुत ज़्यादा है आ, चश्मे का ताज़ा पानी फ्रेश पानी बहुत मज़े की जगह है इस वक्त भी कुछ फैमिलियाँ यहाँ पर होटल्स में मुक़ीम हैं कमरे मैंने आपको दिखाने थे लेकिन वो सिर्फ इस वजह से नहीं दिखा सके कि अंदर फैमिलियाँ मौजूद हैं है। तो बाहर से ही मैं आपको आठ नौ कमरे जो है वो दिखाए मैंने ये आप देख सकते हैं होटल के साथ ही ये साफ़ पानी का चश्मा बना हुआ है बहुत ज़बरदस्त ताज़ा पानी फ्रेश पानी बिल्कुल साफ़ सुथरा ये ये जो जगह है ना जो जहाँ पर ये होटल बना है क्योंकि मेरा हमारा अपना इलाका है इसको जब्बा कहते हैं पुराने जो इसका नाम था जब्बा था इसी वजह से कि यहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा होता है। ये कुदरती पानी है जो ज़मीन से निकलता है और ये यह यहाँ पर हम जब छोटे होते थे तो यहाँ पर ये यह आपको मैं दिखाता हूँ ये यह सारा यहाँ पर ये यह तारा मीरा का साग है जितना भी आपको नज़र आ रहा है ये तारा मीरा का साग है यहाँ पर पूरे इलाके के लोग आते थे ये तारा मीरा का साग यहाँ से इकट्ठा करके घरों में पकाते थे पानी इस जगह पर बहुत ज़्यादा है चश्मे का ताज़ा पानी फ्रेश पानी बहुत मज़े की जगह है इस वक्त भी कुछ फ़ैमिलियाँ यहाँ पर होटल्स में मुकम हैं कमरे मैंने आपको दिखाने थे लेकिन वो सिर्फ़ इस वजह से नहीं दिखा सके कि अंदर फ़ैमिलियाँ मौजूद हैं तो बाहर से ही मैं आपको आठ नौ कमरे जो है वो दिखाए मैंने